हरे भरे घने जंगल का सुंदर दृश्य, पक्षियों की चहचहाहट और पत्तों की सरसराहट की आवाज़। एक समय की बात है। एक घने जंगल में एक हाथी रहता था। हाथी जंगल में शांति से घूम रहा है। छोटे जानवर उसके आसपास खेलते हुए दिख रहे हैं। वह बहुत ही भोला और मासूम था। जंगल के सारे जानवर उसे पसंद करते थे क्योंकि वह किसी का बुरा नहीं करता था। चालाक बंदर एक पेड़ पर बैठे हुए आपस में फुसफुसा रहे हैं और हाथी को देख रहे हैं। उनके चेहरे पर शरारत दिख रही है। एक दिन कुछ चालाक बंदरों ने सोचा कि इस भोले हाथी से मजाक किया जाए। हाथी के पास जाते हैं और उत्साहित होकर उससे बात करते हैं। बंदर एक साथ, अरे हाथी भैया, जंगल के राजा बनने का तुम्हारा समय आ गया है। हाथी का खुश चेहरा। भोला हाथी, सच में? क्या मैं राजा बन सकता हूँ? बंदर मिलकर पत्तों और टहनियों से एक नकली ताज बनाते हैं। बंदरों ने मिलकर एक नकली ताज बनाया। बंदर हाथी के सिर पर नकली ताज रखते हैं। बाकी जानवर पीछे खड़े होकर अपनी हंसी रोकने की कोशिश कर रहे हैं। और हाथी के सिर पर रख दिया। सब जानवर हंसी रोक नहीं पाए, पर हाथी को लगा कि वह सच में राजा बन गया है। हाथी राजा की तरह चलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन दूसरे जानवर उसकी बात नहीं सुन रहे और आपस में हंस रहे हैं। कुछ समय बाद जब हाथी ने देखा कि सभी उसकी बात नहीं मानते और उसका मजाक उड़ाते हैं, तो वह बहुत दुखी हुआ। दुखी हाथी धीरे धीरे चलता हुआ जंगल के एक शांत कोने में जाता है, जहां एक बुजुर्ग कछुआ बैठा है। वह जंगल के एक बुजुर्ग कछुए के पास गया और सारा किस्सा बताया। बुजुर्ग कछुआ हाथी को प्यार से देख रहा है और मुस्कुरा रहा है। कछुआ, बेटा, सच्चा राजा वही होता है जो दूसरों की मदद करे, न कि ताज पहनने से कोई राजा बनता है। तुम्हारा भोलापन ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। भोले हाथी का चेहरा चमक उठता है। उसे बात समझ में आ गई है। हाथी को समझ आ गया कि उसे जैसे है वैसे ही खुश रहना चाहिए। हाथी बंदरों के पास जाता है और उन्हें माफ़ कर देता है। बंदर शर्मिंदा दिखते हैं। उसने बंदरों को माफ़ कर दिया। हाथी फिर से दूसरे जानवरों के साथ खुशी से घूम रहा है। सभी मिलजुल कर खेल रहे हैं और फिर से सबके साथ मिलजुल कर रहने लगा। एक शांत दृश्य जहाँ जंगल में शांति छाई हुई है। शिक्षा, इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि भोलापन कमजोरी नहीं, एक खूबसूरत गुण है। हमें दूसरों की बातों में आकर अपनी पहचान नहीं भूलनी चाहिए।